Enjoy or sadness, flowers are our constant friends. सुख हो या दुख हो, फूल हमारे हमेशा के बहुत ही अच्छे साथी रहे हैं। फूल से हमने सीखा है हंसना, फूल से हमने सीखा है ज़िंदगी में आगे बढ़ना। फूल कुछ हमें इस तरह से प्रेरित करते हैं, चाहे उन्हें नमी मिले, धूप मिले या न मिले, वो आगे की तरफ बढ़ने को उत्तेजित करते हैं। हमें फूल से हर गुण सीखना चाहिए और फूल से हमें अपने आप को प्रेरित करना चाहिए कि हम ज़िंदगी के तट पे आगे की ओर बढ़ते रहें। फ्लावर्स आर आवर कांस्टेंट फ्रेंड, एक्सेप्ट फ्लावर नो वन आवर कांस्टेंट फ्रेंड। इफ़ happiness comes, someone comes near you. If sadness comes, everyone goes outside from you. So अगर तुम्हें ज़िंदगी में कुछ पाना है, कुछ सीखना है, तो फूल से तुम हंसना सीखो और उस हंसी से तुम कामयाबी की मंजिल की ओर बढ़ो। कामयाबी की मंजिल की तरफ बढ़ने के लिए फूल हमारे सच्चे साथी हैं। फूल हमेशा ये सिखाते हैं कि सदा चेहरे पे मुस्कान बनाए रखो, दोस्त तुम्हारे आसपास हमेशा रहेंगे। अगर तुम्हारे दोस्त तुम्हारे से दूर चले जाते हैं, फिर भी तुम्हारी मुस्कान चेहरे पर से कम नहीं होनी चाहिए। चाहे फूल को अकेले एक बाग में एक ही फूल हो, लेकिन वो हमेशा अपनी खूबसूरती बिखेरता रहता है। उसी तरह हम कहीं भी अकेले पड़ जाएं, किसी भी जंग में, किसी भी ज़िंदगी के किसी भी दौर में हम अकेले हो जाएं, फिर भी हमें हंसते रहना चाहिए और सदा मुस्कुराते रहना चाहिए। सदा मुस्कुराहट ही चेहरे पर कामयाबी का दूसरा नाम है। कामयाबी पाने के लिए हमें मुस्कुराहट को कभी नहीं छोड़ना चाहिए और वो मुस्कुराहट हमें हमेशा फूल सिखाती है और इन फूलों की तरह हमें भी हमेशा ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहना चाहिए। और एक बात है कि फूल ज़िंदगी को हमेशा अग्रसर करती है, पथ प्रदर्शित करती है, पथ निर्मित करती है। पथ जस्ट लाइक ए टॉर्च बियरर, ए टॉर्च फोकसर एंड ए टॉर्च क्रिएटर इज़ फ्लावर। फ्लावर इज़ जस्ट ए गाइडर ऑफ आवर। जबकि फूल सिर्फ और सिर्फ हमें खूबसूरती का प्रतीक मानकर अगर हम फूल को छोड़ देते हैं तो उससे कुछ सीख नहीं सकते हैं। फूल से सीखने के लिए हमें उसके ग्रोथ से लेकर, उसके जन्म से लेकर के और उसके मुरझाने तक की पूरी प्रोसेस को अपने अंदर समायोजित करना चाहिए, तभी हम फूल से कुछ लेकर के आगे बढ़ सकते हैं। सो at last, my concluding words is enjoy or sadness, flowers are only our constant.